आज मैं दिखाने वाली हूँ घरेलू 3 नुस्खे जो खांसी को दूर करने के लिए मदद करते हैं। पहला नुस्खा है सुंठ पाउडर। एक बाउल में हम 1 चम्मच सुंठ पाउडर, 1 चम्मच गुड़ और 1 चम्मच शहद मिलाकर उसका पेस्ट बनाएंगे। ये गले की खराश को कम करता है। दूसरा नुस्खा है जेस्टीमत पेस्ट। एक बाउल में हम 1 चम्मच जेस्टीमत पाउडर और 1 चम्मच शहद मिलाकर उसका पेस्ट बनाएंगे। ये गले की सूजन को कम करता है। तीसरा और सबसे आसान नुस्खा है अदरक पेस्ट। ताजा अदरक का रस और शहद एक साथ लेने से कफ कम करता है। इन घरेलू नुस्खों को ट्राई कीजिए और हमें बताइए कि कौन सा नुस्खा आपके लिए बेहतर रहा।